7 जनवरी को सुबह सुबह नेपाल में 7.1 की तीव्रता से भूकंप के झटके महसूस किए गए। भूकंप के झटकों का असर भारत में भी महसूस किया गया। बिहार, दिल्ली सहित कई इलाकों में झटके महसूस हुए। तिब्बत में 6.8 की तीव्रता से झटके महसूस किए गए। बिहार के कई जिलों मोतिहारी, समस्तीपुर, दरभंगा, सिवान और मुजफ्फरपुर में सुबह 6:40 के आसपास भूकंप के झटके महसूस किए गए। लोग डर के मारे अपने अपने घरों से बाहर निकल गए। भूकंप की कई वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है, जिसमें धरती हिलती हुई दिखाई दे रही है।